ख्वाजा साहब, ज़ाहिर है आपकी अपने हवाले से बड़ी अहम बात है। उस पर आने से पहले डोनाल्ड लू जो कि पाकिस्तान में बहुत खबरों में रहे, इमरान खान साहब ने उन पर इल्ज़ाम लगाया। इमरान खान का जो इल्ज़ाम था मुदाखलत का, आज उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई किया। उन्होंने कहा ये झूठ है, सरासर झूठ है। साथ में खुद को मिलने वाली धमकियों का भी बताया कि मुझे जान से मारने की धमकियाँ दी गई जब से मुझ पर इल्ज़ाम लगाया गया। मगर जो हालिया इंतखाबात हुए हैं उसकी तहकीकात के हवाले से उन्होंने भी सवाल उठाया। इंटरनेट बंद होना, जलसे ना करने दिए जाना, दीगर मामलात होना, और कहा कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। अगर कहीं पाई जाती हैं तो इलेक्शन कमीशन उन कॉन्स्टिट्यूंसीज में दोबारा इलेक्शन कराए। एक प्रॉपर डेमोक्रेटिक पाकिस्तान के साथ हम आगे बढ़ना चाहते हैं। तो एक लेजिटिमेसी का क्राइसिस तो आपके लिए है बैनुल-अक़वामी तौर पर, और अमेरिका ज़ाहिर एक बड़ा अहम मुल्क है पाकिस्तान का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाज़ेब, लेजिटिमेसी का क्राइसिस जो है वो सारे इलेक्शंस के बाद हुआ है। 2018 में भी हुआ है, 2013 में भी हुआ, और बहुत से पीछे चले जाएं, हर इलेक्शन जो है पाकिस्तान में वो लेजिटिमेसी का क्राइसिस जो है वो क्रिएट कर देता है। ये कोई नई बात नहीं है। अगर कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है तो फिर 2018 के भी करें, उसमें भी जिन जिन लोगों ने मुदाखलत की, उससे पहले जो 2013 है फिर उसकी भी बात करें। ये सारे इलेक्शंस की फिर इकट्ठी कर लें, यानी एक 2023 वाला क्यों पिक किया जाए। और फिर मजेदार बात जो है कि जो डिमांड की जा रही है वो सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट की और पंजाब की जा रही है, बाकी किसी की नहीं की जा रही। आपने देखा है उनकी जो डिमांड में जो पीटीआई की है, जो उन्होंने कमीशन के लिए डिमांड की है, उसमें सिर्फ फेडरल नेशनल असेंबली का इलेक्शन और पंजाब असेंबली के इलेक्शन को जो है खोलने की जो है ना बात की है। ना केपी की, ना सिंध की, ना बलूचिस्तान की, और किसी की नहीं की उन्होंने। तो ये सिलेक्टिव जो है वो चीजें तो नहीं हो सकती। साहब इल्जाम भी आप पर ही लगा रहे हैं। वो कह रहे, उन्होंने ये नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमारा कोई बहुत ज्यादा मैंडेट चोरी किया है। कराची में एमकेएम पर जरूर एतराज कर रहे हैं, और पीपल्स पार्टी की भी एक दो सीटों पर। पंजाब पर ही उनका इल्जाम है कि हमारा मैंडेट था, नून लीग चोरी करके ले गई है। नहीं, तो फिर जो है ये इल्जाम जो है उनके ऊपर जो है केपी में भी लगा हुआ है। उनके अपने लोग शोर मचा रहे हैं, तो वो केपी में क्यों नहीं करवाते? केपी में भी करवाएं जी। ये तो ये नहीं है कि जो मीठा मीठा जो है वो अपना खाए जाएं और कड़वा थूक दें। ये सिलेक्टिव बात नहीं होती। मैं तो कहता हूं अगर करना है तो इसका भी 2023 का भी करें, 2018 का भी करें, 2013 का भी करें, सबका हो जो है फिर एक दफा। जो 2013 का था उस पर तो इमरान खान ने 2014 में धरना दिया, जुडिशल कमीशन बना और उसने उनके इल्जामात को मुस्तरद किया। इमरान खान भी अपने 35 पंक्चर वाली बात से पीछे हट गए। 2018 की जब आप बात करते हैं, 2018 में इमरान खान साहब जीते थे, और जिन पर इल्ज़ाम है वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद हैं। अभी आपने जो तालिबान की पॉलिसी के हवाले से उनके लिए बयान दिया था कि उन्हें पार्लियामेंट में बुलवाऊंगा, तो आपको धमकी आ गई, आपने खुद ने बताया। अब आप फिर 2018 की जब तहकीकात की बात करते हैं, फिर जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद से तहकीकात की बात कर रहे हैं। देखें, जिन लोगों ने भी 2018 का मैनेज किया है इलेक्शन जो है, मेरा मतलब है कि पाकिस्तान में अगर इंसाफ हम चाहते हैं तो ये इक्विटेबल होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि जो मुझे सूट करता है वो ओके है, वो ठीक है, वो जो है वो कोशर है, और जो मुझे नहीं सूट करता वो हराम है। ये तो नहीं होगा। अगर वहां उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने वहां पे मुदाखलत की थी, और बिल्कुल मुदाखलत की थी, उसकी भी एविडेंस मौजूद है, बिल्कुल एविडेंस मौजूद है उसकी भी, 2018 की भी, और उसको जो है हम एक्सेप्ट कर लें, और ये जो इनको सूट नहीं करता वो एक्सेप्ट ना किया जाए, तो ये जो चीज जो है ये तो एबनिशियो जो है वो गलत है। एबनिशियो जो है वो मेलिफाइड ही है। तो इस तरह ये इस तरह तो नहीं हो सकता। मैं नहीं समझता कि इसके कुछ सर पैर है इस चीज का। सदर आरिफ अलवी ने कराची में जब वो सदर थे तो बहुत सारे सहाफियों के सामने ये माना था कि जनरल बाजवा ने 2018 के इंतखाबात में हमारी मदद की थी। मगर प्रॉब्लम यह है कि इमरान खान पौने 4 साल गुजार चुके, आपका टाइम अभी शुरू हुआ है। आपने IMF से डील करना है, दीगर ममालिक से डील करना है, इकोनॉमिक क्राइसिस है। अगर लेजिटिमेसी का मसला रहेगा और इमरान खान अगर फिर जुडिशल कमीशन का मुतालबा कर रहे हैं, तो आप उसको कंसीड करते हैं कि ठीक है सुप्रीम कोर्ट जुडिशल कमीशन बना ले, जैसे 2013 में आप लोगों ने कंसीड किया था? नहीं, देखें, अगर आपने दुरुस्तगी करनी है तो तारीख सारी को दुरुस्त करें। मैं तो नहीं मानता कि इस इलेक्शन में कोई गड़बड़ हुई है, लेकिन अगर मैं तो डिमांड कर रहा हूं कि सिलेक्टिव जो है, इस किस्म की सिलेक्टिव डिमांड्स ना करें। इस तरह जब सिलेक्टिव डिमांड करते हैं तो आपकी नीयत जो है, आपकी इंटेंट जो है, वो राइट फ्रॉम द स्टार्ट जो है डाउटफुल हो जाती है। इस तरह तो कभी भी ना कमीशन बनेगा, ना कुछ और चीज बनेगी। आप अगर चाहते हैं कि कोई हमारी तारीख दुरुस्त हो, तो 2018 का भी करें, और 2013 का कमीशन बन गया था ना,
तो उसका क्या रिजल्ट निकला? ये 35 पंक्चर का शोर मचाते मचाते जो है उसके बाद मुंह छुपाते फिर रहे थे। 4 हलके जो है उनका भी जो है एक हलका खुल गया था, उसमें फिर हार गए थे। तो ये सारी बातें जो है ये पब्लिक कंजम्पशन के लिए हैं। ये डोनाल्ड लू ने जो आज बातें की हैं उनमें वहां से ये इनके बंदे अंदर भी शोर मचा रहे थे, वो बाहर निकाले गए और उन्होंने ठीक है अमेरिका का, लेकिन मैं अमेरिका के मतलब की बात करूंगा कि वहां पे पिछले 4 साल से जो है ट्रंप शोर मचा रहा है। उसने इलेक्शन के एहतजाज के ऊपर जो है उनके उधर कांग्रेस पे हमला किया, कैपिटल हिल पे हमला किया, व्हाइट हाउस पे हमला किया, लोगों को वहां पे सैकड़ों लोगों को कैद हुई है उस हमले के अंदर। वो सारे का सारा उस इलेक्शन का शाखसाना था, वो कहता था इलेक्शन में धांधली हुई है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये तो सारे पॉलिटिकल इश्यूज हैं। जिन भी कांग्रेसमैन जिन्होंने ये इश्यू उठाया है उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में पाकिस्तानी जो पाकिस्तान को खैराबाद कह चुके हैं, पाकिस्तान की शहरियत जो है तर्क कर चुके हैं, जो अमरीकी शहरी हैं फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस, वो उनको खुश करने के लिए उन्होंने कहा ये सियासतदान हर मुल्क में ये इस किस्म की जो है रंगबाजी करते हैं। ख्वाजा साहब, अब आप 2018 से मुतालबा कर रहे हैं, मगर ये तहकीकात हो सकती हैं जब इल्ज़ाम जनरल बाजवा जनरल फैज़ हमीद पर हो। आपने तो एक तालिबान पॉलिसी के हवाले से लगाया। अब आप मुल्क के सीनियर सियासतदान, बार बार पार्लियामेंटेरियन मुंतखब हुए हैं, फिर आप मुल्क के वज़ीर दिफा हैं। वजारत दिफा के नीचे मातहत है आइनी और कानूनी तौर पर फ़ौज का इदारा, मगर हमेशा ये तनकीद होती है कि जी वो सिर्फ और सिर्फ पेपर्स की हद तक है। हाजिर सर्विस इस बात को कहाँ रिस्पेक्ट करते हैं? मगर अब रिटायर्ड भी अगर रिस्पेक्ट ना करें और मुल्क के वज़ीर दिफा को धमकी दें तो इस मुल्क ने कैसे आगे बढ़ना है?